We were on the topic. So last lecture we started with the table tag. Yes, and we have done the attributes of table along with the formatting also. All the attributes of table, TR, TD, right? Now the next is call span and row span. Call span and row span is to be used inside. इसके अंदर लगाते हैं TR, right? TR का attribute नहीं है call span and row span. TR के अंदर क्या क्या लगा सकते हो? Alignment you can set the background color, you can apply the image on the background of a row, right? Vertical alignment can also be done, the horizontal can also be done. And inside the TD and TS, the attributes are align. Again, you can set BG color, V align can be there, background laga sakte ho, and row span and call span. Okay, row span and call span not to be used inside the TR tag. So let's look at the coding for the call span now. Firstly, we will be doing with the call span. So call span simply means, span means when you're dividing a call cell, right? So we have to use inside the TD tag, the table, DG color, set the cell spacing and cell padding. Now the first row. Okay, in the first row I want a header row. So for making a header row, the tag will be TH. And I want the student record. I want to display student record. Ab jo student record and set of the caption, I want it should be in the center. That means a cell should span the columns in the below rows. Okay, so kya lagaoge aap TH ke andar? Which class is this? Amanpreet. For the content, TR align equal to center. And inside this, I'm going to use TH, that is the header row. Okay, for creating the header cell. So TH, then call span, free, or you can take four columns. Student result. Close the TH tab. Now this is the first row. Okay. Ab hume second row create karni hai. That means agar maine call span upar four lagaya, to how many cells will be there in the second row? Four times you will be using TD tag. So TR again in the center. Okay, so I'm using TH here. So no need to apply a line equal to center in the TR. Kyunki agar aap TH use kar rahe ho, to by default the content will be in the center plus it will be bold. So for making this normal cell, I need to align it in the center. So TR align equal to center. First cell, roll number. Second cell, student name. Third, percentage, and fourth cell, position.
यही स्ट्रक्चर आपके ब्लैकबोर्ड पे रिटन था एट द टाइम ऑफ रिजल्ट डिक्लेरेशन राइट. सो दिस वे यू हैव टू क्रिएट अ टेबल. सो दैट मींस अगर मेरी एक रो के अंदर फोर सेल्स हैं, सो आई एम इफ आई एम फोर सेल्स और ऊपर वाली रो मेरी स्पैन हो रही है, सो दैट मींस दैट्स व्हाई द वैल्यू ऑफ फॉल्स स्पैन इज इक्विवेलेंट टू फोर. जितने नंबर ऑफ सेल्स आप बना रहे हो सेकंड रो में थर्ड रो में, सो द फर्स्ट रो व्हाटएवर द रो इट इज स्पैनिंग, सो दैट रो विल हैविंग फॉल्स स्पैन वैल्यू एज फोर. क्लियर? नाउ पुट द अदर कंटेंट द डेटा. So next cell, simply enter the content whatever the headers you have taken like student name, percentage or the position. TD close, next cell. Now the same content is to be copied for other rows. All right. Make four rows. First row will be your call span one and three other rows, first, second, and third position. So total four rows in a table. Done. Four rows sabki complete ho gayi hain. At last, we have to close the table tag now. Upar koi heading de do. I am giving here class results. Yes, any doubt? Proof, coding of table. Clear hai ya nahi hai? Nahi hai. देखो जब भी हमने टेबल बनाना है फर्स्टली फॉर क्रिएटिंग अ टेबल वी हैव टू स्टार्ट टेबल टैग. ठीक है, टेबल इज अ कंटेनर टैग. ओके, टेबल इज अ कंटेनर टैग मींस यहाँ पे मैंने अगर टेबल टैग स्टार्ट किया है तो लास्ट में जाके मैंने टेबल टैग को क्लोज करना है. अभी आप ये कॉल स्पैन वाला मत देखना. नाउ दीज आर द एट्रीब्यूट्स ऑफ द टेबल टैग. फर्स्ट एट्रीब्यूट इज अलाइन. अलाइन मींस यू आर अलाइनिंग द टेबल. Where you want to place your table on the web page. It is not with respect to the content. It is with respect to the placement of a table on the web page. Table के अंदर align लगाओगे तो content alignment नहीं होगी. ठीक है, content किससे alignment होगा? अगर आप TR के अंदर लगाओगे. अगर आप चाहते हो कि जो भी आपका table के अंदर content पड़ा है that content should either be in left side or in the center or on the right side. तो फिर आपको TR align equal to center लगाना है या फिर टी डी अलाइन इक्वल टू सेंटर लगाना. अब टेबल बनाने के लिए कौन कौन से टैग्स होते हैं? टेबल, टी आर, टी डी, टी एच, कैप्शन. लास्ट लेक्चर में हमने किया था ना, टेबल टैग स्टार्ट करते हैं. सी द स्ट्रक्चर. यहाँ पे मैं स्ट्रक्चर लिख रही हूँ टेबल बनाने का. जिनका हो गया बच्चे, सो यू हैड मेड फोर सेल्स हियर. इन द फिफ्थ सेल आप स्टूडेंट की पिक्चर लगाओगे कि कौन सा स्टूडेंट फर्स्ट आया है, कौन सा स्टूडेंट सेकंड आया है. सो क्रिएट अनदर सेल द फिफ्थ सेल वेयर यू आर गोइंग टू इंसर्ट द इमेज ऑफ अ स्टूडेंट. ठीक है, जैसे उसकी प्रोफाइल पिक्चर रहती है छोटी सी पासपोर्ट साइज, आपने उतना 100x100 साइज रख लो और 150x150. तो दैट मीन्स कॉल स्पैन की वैल्यू भी फिर इंक्रीज होगी क्योंकि यू आर मेकिंग 5 सेल्स इन अ रो. तो कॉल स्पैन अगर 4 लगाया तो टेबल का स्ट्रक्चर ही नहीं सही आएगा.
So that's why call span ki value 5. Rest of the rows will having the additional cell in which you are going to insert image as the content of the TD. TD ke andar image tag lagaoge. Theek hai? Start doing it. अब आप देखो टेबल जब स्टार्ट करने हैं तो टेबल तब तक नहीं बनेगा जब तक आप उसका बॉर्डर एट्रीब्यूट नहीं लगाओगे. अदरवाइज क्या होगा कि अगर आप सिंपली टेबल लगा रहे हो तो सिर्फ कंटेंट आपको शो कर देगा बट उसकी लाइंस नहीं शो करेगा. इन ऑर्डर टू शो दोज लाइंस सो वी विल इंक्लूड द बॉर्डर. ठीक है, टेबल बॉर्डर देंगे, बॉर्डर की कोई वैल्यू सेट करेंगे तभी वो उसकी लाइन्स को ड्रॉ करेगा. ओके, नेक्स्ट थिंग इज जब भी आपने टेबल क्रिएट करना है तो पहले टेबल टैग स्टार्ट करने के बाद आपका फर्स्ट टैग शुड बी टी आर से क्या बनेगी रो क्या होती है हॉरिजॉन्टल. रो हॉरिजॉन्टल होती है ना. ठीक है, तो पहले हम हॉरिजॉन्टल एक रो क्रिएट करेंगे तो दैट मीन्स हमारी जो टेबल की कोडिंग है दैट विल मूव फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. वर्टिकली कोडिंग नहीं करनी है, इट शुड बी लेफ्ट टू राइट. ओके, सो टीआर से मेरी एक रो क्रिएट हुई. अब उसके अंदर आपने कितने सेल्स बनाने हैं, सो फर्स्ट टीडी एंड हेयर यू विल पुट सम कंटेंट एंड देन यू आर गोइंग टू क्लोज द टीडी टैग. फॉर एग्जांपल अगर मुझे यहाँ पे नेम डालना है, नेम, ठीक है, ये फर्स्ट सेल बना, पहली रो का पहला सेल, पहला एक टेबल है, टेबल के अंदर दो रोज हैं और दो ही कॉलम्स अज्यूम कर रही हूँ तो टोटल 4 सेल्स हो गए. तो फर्स्ट रो में आपको कितने सेल दिखाई दे रहे हैं, फर्स्ट एंड सेकंड. तो जितने आपको सेल बनाने हैं उतनी बारी आपको टीडी टैग को ओपन करना. टीआर लिखोगे सबसे पहले, टीआर लिखने के बाद ये फर्स्ट सेल बना मेरा नेम, इट इज अ फर्स्ट सेल. नाउ फॉर क्रिएटिंग द सेकेंड सेल यू विल अगेन राइट टीडी, कौन सा, ये फर्स्ट रो ही बन रही है अभी, फर्स्ट रो तो मेरी कंप्लीट ही नहीं हुई. फर्स्ट रो के अंदर दो सेल है, नेम और क्लास. जस्ट अज्यूम दी टेबल इन फ्रंट ऑफ, एक टेबल है, टेबल के अंदर दो रोज हैं, दो रोज के अंदर फर्दर दो सेल्स हैं, मतलब दो कॉलम्स हैं, पहला कॉलम, सेकंड कॉलम, थर्ड कॉलम एंड दी फोर्थ सेल. ठीक है, अब पहली रो मैंने बताया हॉरिजॉन्टल रो है तो पहली एक टाइम पे एक ही रो क्रिएट हो. फर्स्ट रो क्रिएट हुई, फर्स्ट रो के अंदर फर्स्ट सेल नेम एक सेल बन गया. अब सेकंड सेल बना रहे हैं तो सेकंड सेल के लिए हम फिर से टीडी टैग स्टार्ट करेंगे. मतलब जितने नंबर ऑफ सेल्स आपने बनाने हैं उतने नंबर ऑफ टीडी टैग आप ओपन करेंगे. क्लास सिस्टम इज वेकेंट, नो वन इज सिटिंग देयर ना, सो व्हाई यू आर सिटिंग टुगेदर, गो बैक, उसको ज्यादा आती है, चलो. पेंट की भी कोई नहीं पड़ी है, इमेज चेक करो, पेंट में कुछ ऐसी फिगर, स्टिक फिगर ड्रॉ कर लो, अदरवाइज ऐसे ही स्क्रीनशॉट ले लो डेस्कटॉप पर, पिक्चर ही लगानी है अभी आपने, कीबोर्ड से काम कर लो. उधर भी लास्ट सिस्टम वेकेंट है मणिकरण. ओके, सो फर्स्ट सेल, सो दिस इज दी सेकंड सेल. कहीं और बैठ जाओ, फिर कृषान के साथ नहीं बैठोगे आप, कहीं और चले जाओ. तो ये मेरी बन गई फर्स्ट रो, मतलब फर्स्ट रो के अंदर दो सेल्स थे, टीआर ओपन हुआ रो बनाने के लिए, वो रो जब स्टार्ट हुई उसके अंदर हमने टीडी टैग के साथ टू सेल्स क्रिएट करे, टू सेल्स को क्रिएट करने के बाद हमने टीआर क्लोज किया. दिस मीन्स ये अभी मेरी फर्स्ट ही रो बनी है, एक ही रो बनी है. ओके, अब सेकंड रो बनानी है तो फिर से टीआर, इसके अंदर फिर से दो सेल्स हैं. ठीक है, इसके अंदर मैंने दो सेल्स डाले, टीडी टैग क्लोज. अब सेकंड सेल जिसमें उसकी क्लास आ रही है तो ये क्या बना, टू रोज कंप्लीटेड ऑफ वन टेबल. टेबल बनाने के लिए बॉर्डर एट्रीब्यूट इज मस्ट. टेबल को अगर आप वेब पेज के सेंटर में रखना चाहते हैं या राइट साइड रखना चाहते हैं तो क्या एट्रीब्यूट लगाएंगे, अलाइन.
For example, if I want to place this table on the right side of the page, तो align equal to right. Now, ये जो cells बने हैं TD, अब इनके बीच में अगर आप space देना चाहते हो, name और class के बीच में you want कि some space should be there, तो वो space हम देंगे from the attribute cell spacing. Cell spacing means spacing between the cells. हर सेल के बीच में कितनी कितनी स्पेस आए वो न्यूमेरिक वैल्यू यू विल सेट इनसाइड द सेल स्पेसिंग एट्रीब्यूट. ओके, सेल स्पेसिंग इक्वल टू व्हाटएवर द वैल्यू यू आर गोइंग टू सेट. नाउ द कंटेंट इज नेम. अब नेम के सराउंडिंग एक बॉर्डर बना होगा, एक लाइन अपियर हो रही होगी जो उसको सेल बनाएगा. उस नेम, उस वर्डिंग लिखे हुए टेक्स्ट की प्लस और जो एक उसको बॉर्डर सराउंड कर रहा है उसके बीच में जो आपने स्पेस देनी है दैट स्पेस विल बी फ्रॉम सेल पैडिंग. यू कैन सेट एनी न्यूमेरिक वैल्यू फॉर दैट. ओके, सेल स्पेसिंग, सेल पैडिंग. सेल स्पेसिंग मींस कंटेंट के साथ इसका कोई रोल नहीं है, जस्ट द स्पेसिंग बिटवीन द सेल्स. सेल्स के अंदर जो स्पेसिंग आएगी. सेल पैडिंग मीन्स जो कंटेंट और सेल के बॉर्डर, जिस सेल के कंटेंट को हम रेफर कर रहे हैं उस सेल के कंटेंट का जो बॉर्डर होगा, एक बाउंड्री होगी, उन दोनों के बीच में जो स्पेस आ रही है दैट इज फ्रॉम द सेल पैडिंग. ऑल राइट, सो ऑल्सो यू कैन सेट द बैकग्राउंड कलर ऑफ अ टेबल विद द हेल्प ऑफ द सेम एट्रीब्यूट जो हमने बॉडी के अंदर कल किया था, बॉडी बीजी कलर. सेम वे टेबल बीजी कलर लगाओगे तो टेबल का बैकग्राउंड कलर सेट हो जाएगा. क्लियर है? अब यहाँ पे ये आपका टेबल कंप्लीट हो गया. ये फर्स्ट रो बना रहा है, ये सेकंड रो बना रहा है. दिस इज दी फर्स्ट रो एंड दिस इज दी सेकंड रो. रो क्रिएट करने के लिए दी टैग इज TR. अंडर वन रो हाउ मेनी सेल्स यू वांट टू क्रिएट, यू कैन क्रिएट यूजिंग TD टैग. अभी कितनी रोज क्रिएट हुई है इस टेबल के अंदर? Two rows. So I am going to copy it again. Now the third row. Change the content. Okay. So this way I have created a third row. अब जितने भी ये TD के साथ हम बना रहे हैं ये सारे normal cells. These are called normal cells. If you want your cell should act as a heading cell, header cell बने. हेडर सेल में क्या होता है? कंटेंट आपका अलाइंड सेंटर बाय डिफॉल्ट होते हैं, हमें नहीं करना पड़ता, बाय डिफॉल्ट सेंटर में आता है और प्लस बोल्ड आता है. तो उसके लिए आप क्या टैग लगाओगे? TH टैग. द टैग इज TH. ओके, ये फर्स्ट वाले में मैंने TD की बजाय TH. TD और TH का सेम पर्पस है, दोनों ही सेल्स बनाएंगे. द ओनली डिफरेंस इज TH हेडर सेल बनाएगा, TD आपका नॉर्मल सेल बनाएगा. नॉर्मल सेल मीन्स नो अलाइनमेंट विल बी देयर, नो बोल्ड टेक्स्ट विल बी देयर. TH मीन्स कंटेंट विल बी इन द सेंटर प्लस इट विल बी इन द बोल्ड. अब ये तो बाय डिफॉल्ट सेंटर में आएगा, नेम एंड क्लास, क्योंकि मैंने TH लगाया. बट ये जो आदित्य है, एट है, मनीषा है, दिस विल बी नॉट इन द सेंटर, ये लेफ्ट साइड पे अपियर हो रहा होगा क्योंकि बाय डिफॉल्ट अलाइनमेंट क्या होती है? लेफ्ट. सो हेयर वी हैव टू राइट TR align equal to center. Clear? जिसके कंटेंट को आपने सेंटर में करना है तो उस रो के अंदर हम क्या लगाएंगे? TR align equal to center. So the table tag is clear. अब यहां पे आके मेरी रो खत्म हो रही है तो आई विल क्लोज दी टेबल टैग. ओके, आई विल क्लोज दी टेबल टैग हियर. अब अगर इस टेबल की मुझे हेडिंग देनी है सो फॉर गिविंग हेडिंग ऑफ अ टेबल आई विल इंक्लूड कैप्शन टैग. कैप्शन वट एवर दी, सो दिस इज अ स्टूडेंट इंफॉर्मेशन. तो जो भी आप कैप्शन में लिखोगे वो टेबल का एक हेडिंग बन जाएगा आफ्टर द टेबल टैग. पहले आप टेबल टैग की कोडिंग स्टार्ट करोगे, आफ्टर यू विल राइट कैप्शन टैग. कैप्शन के बाद आपकी रो बननी स्टार्ट होगी. Clear है? So let's look at the output now. So save it with HTML, all files.
सी ये टेबल मैंने अभी आपको करवाया, रेड वाला नहीं देखो, पिंक वाला देखो, क्योंकि क्या मैंने बताया स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन क्या रखा था हमने, कैप्शन, वो टेबल टैग के बाद टैग लगा रहे हैं, टेबल टैग के बाद लगा रहे हैं कैप्शन, कैप्शन में जो भी आप डाल रहे हो दैट एक्ट्स एज अ हेडिंग ऑफ अ टेबल, टेबल बॉर्डर लगाया था तो बॉर्डर आ रहे हैं, बॉर्डर की वैल्यू सेट करी थी, अब ये पेज में खाली स्पेस आ रही है, दिस इज सेल्फ स्पेसिंग, जहां पे देखो मैंने अपना माउस पॉइंटर रखा है 5 पिक्सल, सो दिस इज सेल्फ स्पेसिंग, अब ये जो लाइन आ रही है और ये जो कंटेंट आ रहा है इसके बीच में जो खाली स्पेस आ रही है दिस इज सेल पैडिंग, सेल स्पेसिंग मीन्स ये बाहर वाली सारी स्पेस, सेल पैडिंग मीन्स ये अंदर वाली जो स्पेस आ रही है, दिस इज सेल पैडिंग, ओके। अब ये देखो ये नॉर्मल रोज बनाई थी मैंने सेकंड और थर्ड टीडी के साथ, तो टीडी में नॉर्मल कंटेंट आ रहा है, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है गोल्ड है, और यहाँ पे मैंने टीआर अलाइन सेंटर भी नहीं किया था, टीएच लगाया था तो बाय डिफॉल्ट टीएच से ये गोल्ड में आ रहा है और सेंटर में आ रहा है, क्लियर है, सो दिस इज अ टेबल, एनी डाउट, कोडिंग ऑफ टेबल इज क्लियर दिया, That will be in the next lecture now. Time is up. हाँ जी इमेज हो गया आपका इधर सकता हूँ, अभी मेरा पीरियड है।